हेलो एवरीवन, हियर आई एम अश्मिता। क्या आपने कभी सोचा है हिचकी क्या होता है और क्यों आती है? मैं बताती हूँ। देखो, हिचकी एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स है, मतलब ये हम कंट्रोल नहीं कर सकते। हमारी बॉडी में लंग्स के नीचे एक मसल होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं और ये ब्रीथिंग में हेल्प करती है। जब ये सडनली कॉन्ट्रैक्ट करती है, लंग्स जल्दी से हवा खींचते हैं, वोकल कार्ड्स तुरंत बंद हो जाते हैं, हिक साउंड निकलती है। इसी रिफ्लेक्स को हिचकी कहते हैं। नॉर्मल ब्रीथिंग में डायफ्राम स्मूथ मूवमेंट करता है, लेकिन अगर सडनली डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करने लगे या स्टमक ज्यादा भर जाए तो डायफ्राम सडनली अनकंट्रोल हो जाता है। ये सिग्नल ब्रेन तक जाता है और रिफ्लेक्स ट्रिगर हो जाता है। इसी को हिचकी बोलते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।